आज हम करेंगे रॉयल स्टैग विस्की की अनबॉक्सिंग। जो रॉयल स्टैग विस्की को पी चुका है वो भी ये वीडियो ज़रूर देखें, और जो पीना चाहता है वो भी इस वीडियो को ज़रूर देखें, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। ये रॉयल स्टैग विस्की सीग्रम कंपनी ने बनाई है। इसको 1995 में लॉन्च किया गया। मेरी आपसे यही सलाह है कि आप इसे कम पिएं, क्योंकि ज़्यादा पीने से इंसान झूम बराबर झूम करता है। डोंट बिकम दैट रिस्की आफ्टर रॉयल स्टैग विस्की। आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा डिब्बा है, और ये 750 ml की बोतल है, और इसमें सिर्फ 42% अल्कोहलिक कंटेंट है। चलिए अब इसको खोलते हैं, करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। काफ़ी सॉलिड डिब्बा है। और ये निकल के हमारी विस्की की बोतल देखिए, इसमें लिखा है फॉर सेल इन JNK ओनली। ये मैंने JNK में खरीदी थी, इसलिए इसमें सिर्फ JNK स्टेट में सेल के लिए टैग लगा हुआ है। काफ़ी शानदार बोतल है, आप देख सकते हैं ध्यान से। इसमें सिर्फ परमिटेड नेचुरल कलर्स ऐड किए हुए हैं। देखिए वही जो मैंने बाहर आपको डिब्बे में दिखाया था। काफ़ी शानदार बोतल है, बहुत बढ़िया। इसको पीने के बाद भी और भी मज़ा आएगा। अगली वीडियो रिव्यू पे होगी।